अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आतिफ़ अहमद है। पहले मैं आपको थोड़ी सी अपनी हिस्ट्री बता दूं कि 21 साल हो गए हैं। 21 साल से मैं बैट्स की रिपेयरिंग का काम कर रहा हूं। ये काम स्टार्ट किया था जब यूएस में था, तो जितने भी यूनिवर्सिटी में इलेक्टिव्स थे वो फर्नीचर मेकिंग के ऊपर और कारपेंट्री के ऊपर, पॉलिशिंग के ऊपर कोर्सेज लेता रहता था। शौक़ बहुत था इस चीज़ का। बेसिकली एक्सपेरिमेंट्स जितने करते थे वहाँ पे, उसके अंदर ये था कि क्रिकेट खेलते थे, बैट्स टूटते थे अपने दोस्तों के, तो सारों की रिपेयरिंग का काम मैं खुद करता था। वहाँ से शौक़ शुरू हुआ और 21 साल हो गए हैं अब ये काम करते हुए। पाकिस्तान आने के बाद यहाँ पर मैंने मेरा अपना फर्नीचर का काम है, साथ में हम लोग कोलैबोरेट कर रहे हैं टॉर्नेडो स्पोर्ट्स कंपनी के साथ। उनके लिए कुछ कस्टमाइज्ड बैट्स भी बनाते हैं और उनका जितना बैट्स की रिपेयरिंग का काम है वो भी हम लोग करते हैं। आज हमारा ये वीडियो बनाने का जो मेन रीज़न था वो ये था कि कुछ बैट्स हैं जिनकी रिपेयरिंग करते हुए आपको दिखाएंगे, ताकि आप लोगों को भी अंदाज़ा हो कि ये इतना आसान काम नहीं है, काफ़ी मेहनत लगती है इसके अंदर। और सही तरीके से रिपेयरिंग किस तरह होती है, किस तरह करनी चाहिए। काफ़ी सारे लोग हैं जो पाकिस्तान में, कराची में बैट्स की रिपेयरिंग का काम करते हैं, मगर जल्दी के अंदर जो है वो बिल्कुल परफेक्ट काम नहीं होता। काफ़ी कंप्लेंट्स आती हैं कि इससे फ़लाँ से बनवाया तो बैट वो बना, उसके बाद थोड़े दिन के बाद टूट गया। हम लोग जो हैं वो बहुत ही वारंटी के साथ काम करते हैं कि खुदा ना खास्ता अगर हमारा बनाया हुआ बैट दोबारा से हो जाए तो उसको सही करके देना हमारा फ़र्ज़ है। कुछ बैट्स आपको दिखाना चाह रहा हूँ। आज हमारे पास 7-8 बैट्स हैं जिनकी रिपेयरिंग का काम आपके सामने हम लोग करेंगे। पहला बैट मैं आपको दिखाता हूँ, वो ये वाला है, प्लेन बैट है। ये कमर से टूटा हुआ है, अगर आप देखें तो ये पूरा यहाँ से पूरा जो है वो टूटा हुआ बैट है। इसकी हम लोग रिपेयरिंग करेंगे, उसकी पूरी सफाई करेंगे। दूसरा बैट हमारे पास ये है, इसका हैंडल जो है वो टूटा हुआ है। बेसिकली क्लाइंट की रिक्वायरमेंट ये थी कि हैंडल चेंज कर दें, मगर मैंने उनको एडवाइस की कि बैट रिपेयर हो सकता है, हैंडल रिपेयर हो सकता है, तो इस वाले हैंडल को आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह उनका ख़र्चा भी बचेगा और जो ओरिजिनल हैंडल बैट का है वो भी उनके पास रहेगा और इंशाल्लाह ऐसा बन जाएगा कि ये इसको हैंडल को चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तीसरा बैट हमारे पास है ग्रेनिकल्स का। इसकी पूरी सफाई करनी है, क्लीनिंग करनी है। इसके ऊपर इसका भी हैंडल के अंदर इशू था, वो हैंडल रिपेयर होके उस पर बैंडेज कर दिया है और अब इसकी सिर्फ सफाई करना रह गई है। अगला बैट मैं आपको दिखाता हूँ। ये बैट है, ये बॉटम से क्रैक हुआ हुआ है, इसका बॉटम क्रैक है, इसकी प्रेसिंग होनी है और इस पर बैंडेज होनी है। ये एक और बैट है, प्लेन बैट है और ये बॉटम से ये क्रैक हो गया है, इसकी रिपेयरिंग होनी है और ये एक पीस यहाँ पे लकड़ी का लगना है ताकि ये फिलिंग करनी है, ताकि ये जो आप देख रहे हैं कि ये लकड़ी निकल गई है इसमें से। अगला बैट हमारे पास ये भी एक प्लेन बैट है। ये इसका भी बॉटम जो है वो काफ़ी डैमेज हुआ हुआ है। ये इसके अंदर या तो इसी को रिपेयर कर दिया जाएगा, ये खोलने के बाद पता चलेगा, या फिर इसमें यहाँ पर एक लकड़ी का पीस जो है ना ये निकल के दूसरा लग जाएगा और फिर उसकी बैंडिंग